क्या बहुत तमीज से चीखती हैं। ये कुछ तो चीखती नहीं, वापस अंदर ले जाती हैं, ये रोक लेती हैं, कुछ पावर्स होती हैं इनमें यार। मेरी फ्रेंड है, उसको छींक आती है, वो जोन में चली जाती है, 1 सेकंड गई। मैं क्या आत्मा बुलाई थी क्या? मैं तेरे सामने बैठा, मेरी फट गई यार, क्या हो गया तुझे? वो बहुत ही कॉन्शियस रहती कि ना पब्लिकली छींक ना निकल जाए मेरी, लेकिन कई बार आप नहीं रोक पाते। तो एक बार हम एक रेस्टोरेंट में बैठे थे, करती क्या हो गया करी, मैं खुल के चीख, फेफड़े फट जाएंगे तेरे। और वो इसमें भी एम्बैरेस हो गई है, सॉरी, ओह गॉड, ओह फादर, आई हैव सिन्ड। और मैं साइड पे बैठा हूँ, मैंने कहा सॉरी क्यों? चीख बाहर ही नहीं आई। भाई चीख बाहर आती है, दूसरे का मुंह गीला होता है, फिर आप सॉरी बोलते हो ना। व्हाट आर यू सॉरी अबाउट? बल्कि मेरी प्रेजेंस की वजह से तू खुल के नहीं चीख पाई, आई एम सॉरी। मैं रूम से बाहर जा रहा हूँ, तू अकेले में बैठ के अच्छे से अच्छी तो कर ले। और ये हम लौंडों को चीखते देख लो, हम आदमियों को हमारी चीख नहीं होती, हमारा परफॉर्मेंस होता है। देखा कभी किसी अंकल को, हरिओम माता रानी रक्षा करे।